हेलो गाइस, आज देखिए हम एक ठो मदरबोर्ड का पूरा मोबाइल तैयार कर रहे हैं। आप लाइव देख सकते हैं। अभी हम मिडिल में पूरा पावर बटन डाल रहे हैं और वॉल्यूम बटन डाल रहे हैं। लाइव आप देख सकते हैं। आप कोई भी फ़ोन लाइए, मदरबोर्ड सही लाइए, आप हम उसको पूरा कंप्लीट करके तैयार करके आपको हम दे देंगे। लाइव में भी देख सकते हैं। अभी हम इसमें स्पीकर इसमें डालेंगे और इसके बाद हम मदरबोर्ड डाल दिए और फिर इसमें वाइब्रेटर डालेंगे और फिर इसमें हम अब मेन बोर्ड पत्ता और चार्जिंग बोर्ड सारा डालेंगे। इसी से ये नहीं रहेगा तो आवाज़ स्पीकर फड़फड़ाना होता है, रबर होता है। चार्जिंग बोर्ड के नीचे में ही लग रहा रहता है। अब हम मेन बोर्ड पत्ता डाल के और चार्जिंग बोर्ड डाले, स्पीकर बॉक्स डाल दिए। अब इसका अभी हम इसमें मेन बोर्ड पत्ता डाल के इसमें बैटरी डालेंगे, फोल्डर चेक करेंगे। ये देख सकते हैं आप। अभी स्पीकर हम डाल दिए इसका। अब हम इधर से फोल्डर लिए, अब इसको हम चेक करेंगे। इसमें बैटरी डाल दिया, पावर ऑन कर रहे हैं। ये देख सकते हैं। सिर्फ मदरबोर्ड था, इसका हम पूरा सेक्शन नया डाल रहे हैं। देखिए सही से टच वर्क कर रहा है एक बार में प्रॉपर। अभी हम इसको सेंसर, फिंगर सेंसर का पन्नी हटाया और अभी इसमें हम ग्लू डालेंगे। ग्लू डाल के 2-3 मिनट सूखने देते हैं। सूखने के बाद जो है इसमें तब जाके हम फोल्डर डालेंगे। तब तक इसको हम फोल्डर में ग्लास डाल देते हैं, एक साथ सारा काम कर देते हैं। ये देख सकते हैं हम इसमें डाल दिए हैं फोल्डर। अब इसका रेपर न्यू है, इसका रेपर हम निकालेंगे बैटरी का। ये हम बैटरी डाल दिए और यह मिडिल भी डाल दिए, पैनल भी डाल दिए। अब इसमें हम थोड़ा कैमरा को सफाई करेंगे। उसके बाद फिर हम इसमें स्क्रू डालेंगे। स्क्रू लगाने के बाद आप कोई भी फ़ोन लाइए, मदरबोर्ड सिर्फ लाइए, उसका हम पूरा मोबाइल बना के दे देंगे। मदरबोर्ड चालू होना चाहिए, ये नहीं कि छेड़छाड़ होना चाहिए। डेड मदरबोर्ड नहीं, मदरबोर्ड सिर्फ चालू होना चाहिए। ये देख सकते हैं। ये हो गया। अब हम ग्लू डालें, ग्लू डाल के अब इसका बैक वाला चिपकाएंगे। उसके बाद हम देखिए रबर कैसे हम लगा रहे हैं। 2 ही रबर से पूरा फ़ोन कंप्लीट हो गया। ये देख लीजिए, सारा चीज़ वर्किंग हो रहा है।